काकरोच से ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे डरते हैं, लेकिन आप में से बहुत से कम लोगों को ये पता होगा कि विज्ञान के क्षेत्र में ये अपनी मेहनत और खास खूबियों के लिए प्रसिद्ध है। जी हाँ दोस्तों, इसका परिसंचरण तंत्र खुला होता है, इसलिए ये अपने शरीर के प्रत्येक खंड में स्थित छोटे छिद्रों से सांस ले सकता है। ये सांस लेने के लिए मुंह पर निर्भर नहीं होता है। यही कारण है काकरोच का सिर कट जाने पर भी ये हफ्तों तक जीवित रह सकता है। सिर कट जाने के बाद इसकी मौत का कारण भूख और प्यास बनती है, क्योंकि ये खाने पीने के लिए अपने सिर पर ही निर्भर होता है। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर बटन को प्रेस कीजिए।